सो हेलो गाइस, पहले आप ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखिए, इसके बाद हम लोग इसके फनी फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। कामयाब होना है मेरे भाई, कामयाब होना है तो बास नहीं लोंडिया बास बनो। ਲੱਕ ਬਦਲਾ ਬਲੌਰੀ ਉਹਦੇ ਨੈਣ ਨੈਣ ਕੰਨੇ ਝੁੰਮ ਕੇ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦੇ ਲੈਣ ਲੈਣ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बार किसी का मोटिवेशन अच्छा लगा, पर भाई आप थोड़ा पुतिन जैसा क्यों लग रहे हो? वरना तेरे को डर नहीं लगता? अच्छा, इसीलिए कामयाबी आज तक मुझसे दूर है। ਸਹੀ ਪਕੜੇ हैं। जी सर, मेरी एक महिला मित्र को मेरे बारे में यही लगता है।